फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आशा करते हैं कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। और ये देखो, मैंने अभी 2 लौंग ली है, 2 इलायची और 4-5 काली मिर्च ली है। इसको मैं इमामदस्ते में कूट लूँगी। मैं बना रही हूँ काढ़ा। मेरे को ना बहुत ज़्यादा खांसी और जुकाम की प्रॉब्लम हो रही थी, तो मैंने ना ये काढ़ा 2 दिन से पिया है, तो इसने ना बहुत ज़्यादा असर किया मेरी खांसी में, और मेरा गला भी अब ठीक हो गया पहले से। तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी मैं ये काढ़ा शेयर करती हूँ, और आपको भी ये अच्छा लगे वीडियो, तो वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना, और इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। और थोड़ी सी अदरक कद्दूकस करके डाल रही हूँ मैंने ना काली मिर्च वगैरह कम ही ली है, क्योंकि ना सारिका है ना, उसको भी मैं काढ़ा पिलाऊंगी, उसको भी खांसी हो रही है, तो इसलिए मैंने ये थोड़ा ना कम ही डाला, क्योंकि वो पिएगी नहीं, थोड़ा सा ही दूँगी, उसे पीती नहीं है। और ये जो अभी मैंने अदरक इसमें डाल दी है, इसको अच्छे से उबाल लूँगी, और थोड़ी सी चीनी और थोड़ी सी चाय पत्ती इसमें डालूँगी, उसे अच्छे से उबाल लूँगी। बस एक चीज़ का ध्यान रखिए, इसको उबालना बहुत अच्छे से है। जैसे हमने 1 कप पानी रखा है, तो उसको इतना उबालना है कि वो ना उबल उबल के आधा कप पानी रह जाए, और बन के जो काढ़ा रेडी होएगा वो आधा कप रेडी हो। तो उस हिसाब से आपको उबालना है अच्छे से, तभी वो काढ़ा परफेक्ट बन पाएगा और आपको असर करेगा। तो अभी जो है देखो, ये मेरा काढ़ा उबल रहा है, और सारिका को भी इसको पिलाऊंगी मैं, देखना कितने नखरे करेगी पीने के लिए। और अभी जो है मेरा काढ़ा बन चुका है, और इसको मैं छान रही हूँ अभी। तो ये देखिए, मेरा काढ़ा बनके रेडी हो चुका है। और सारिका को मैंने थोड़ा सा दिया, क्योंकि वो पीती नहीं है, लेकिन ज़बरदस्ती उसको पिलाऊंगी। इसको बच्चे और बड़े दोनों ही पी सकते हैं। सारिका को ज़बरदस्ती पिला रही हूँ मैं, नखरे दिखा रही है पीने में। ये देखो पानी पी रही है, पानी इससे छीन लूँगी। तो आप भी ट्राई कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा।